ये आदमी जल्दी से बड़ा होने वाला दवाई पी लेता है तो मेरा नाम है इबू हटेला। इधर चिड़ियाओं बिल्ली से बचकर भाग रहा था, पर बचते हुए उसी दवाई के बोतल में घुसकर दवाई पी लिया तो चिड़िया बड़ा होकर दानव बन जाता है और बिल्ली इधर उसको ढूंढ रहा था। तभी पीछे से तो बिल्ली बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। साला जल्दी से जान समेटकर बाहर भागता है और फिर डरकर खिड़की से नीचे कूद देता है। साले को तो उधर से दानव भी कूद देता है और बिल्ली को पकड़ लेता है, लेकिन तभी दवा का पावर खत्म हो जाता है। तो बिल्ली के साथ नीचे गिरने लगता है, पर बिल्ली बचने के लिए चिड़िया से कुछ पंख उधार लेकर उड़ने लगता है तो बच गया। तभी साला बिल्ली मुंह खोल के चिड़िया को खाने के लिए खड़ा हो गया, लेकिन चिड़िया तो फिर अचानक छोटा हो जाता है तो बिल्ली इसको पकड़ लेता है। अब देख बैठा तू। और घर में ताला लगाकर चाबी को बाहर फेंक डालता है। फिर आराम से चिड़िया को ब्रेड में डालकर खाने जाता है, लेकिन जब चटनी